आखिर बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए आपके सिरप में क्या क्या जरूरी मॉलिक्यूल होने चाहिए, आइए जानते हैं। बलगम वाली खांसी अक्सर आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम में किसी इंफेक्शन के वजह से होती है। ऐसी स्थिति में ध्यान रखें कि आपके सिरप में एम्ब्रोक्सोल, लेवोसाल्बुटामॉल और ग्वाइफेनेसिन होने चाहिए। एम्ब्रोक्सोल एक म्यूकोलिटिक है जो आपके बलगम को पतला और ढीला करती है। इसके साथ लेवोसाल्बुटामॉल एक ब्रोंकोडिलेटर है जो आपके वायु मार्ग के मांसपेशियों को खोलने में मदद करती है और सांस लेना आसान बनाती है। जबकि ग्वाइफेनेसिन एक एक्सपेक्टोरेंट है जो बलगम को पतला करने के साथ उसे कम चिपचिपा बनाकर उसे निकालने में मदद करती है। यह तीनों दवाएं साथ में मिलकर आपके बलगम के बनने को कम करती हैं, सांस लेना आसान बनाती है और आपको बलगम वाली खांसी से राहत दिलाने का काम करती है। यूं ही स्वास्थ्य से जुड़ी और भी अच्छी जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।